फ्रेंड्स, मेरे सिस्टर ने इतना प्यार से जो फ़िश बनाया, फ़िश ग्रेवी, तो आप लोग भी खाइए। टमाटर हट जाए यार, हाँ बीच में क्यों बीच में आ रहा है ना। चलो ठीक है, आप लोग भी खा लो, याद रह जाएगा आज का खाना, मतलब कल को खाने का मन करे। वो भी खट्टा मीठा और टेंगा, आसाम का फेमस, देख लेना। हाँ ऐसा खाओ कि ज़िंदगी भर याद रह जाएगा। हाँ ज़िंदगी भर ना ही, कहीं 2 दिन के लिए।